षष्ठ श्रेणी इंग्राजी रेन टॉपिक टी को आम आज आलोचना करवा कौन देछि देखिबा। तो तमे माने तो निश्चित भाव में वीडियो को पूर्व वीडियो गुडी को देखि सारिबणी आ चैनल को मध्य सब्सक्राइब कर सारिबणी। तो करिछ ना करिना होय पर्यंत ना करिनियो फटाफट करिनियो आ पूर्व वीडियो गुडी को देखि न आज नुआ करी आसीछ ताले तुम मानक पई मु गोटे प्लेलिस्ट बनै दैछि। प्लेलिस्ट को केमति जीवो चैनल को सब्सक्राइब करिवो मोर चैनल को पळेबो चैनल लोगो रे हाथ मारी तो सेठी देखिबो प्लेलिस्ट लिखा है ऊपर वीडियोस एंड प्लेलिस्ट रे देखिबो LRP क्लास 6 सिथरु सब वीडियो तमे पाई जीवो इंग्रजी गणित आ विज्ञान रो ठीक अछि। तो सब जगह तमे भल भाव रे बुझी बुझी कर नबो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिनियो करिनेलो वेरी गुड। तो स्टार्ट करिबा एक्टिविटी 1 कौन देछि लिसन टू द टीचर एंड आंसर द रिडल्स। तुम टीचर कहबे जहाँ शुणिबो आ जो रिडल गुडी को अछि तार आंसर दबो। आई ऑलवेज कम डाउन एंड नेवर एवर गो अप व्हाट एम आई। मु सब बेले तळ को आसे केबे ऊपर को जाए ना मु किए मु होछि वाटरफॉल झरना देखिथिबो वाटरफॉल बा रेन भी हुए रेन सब बेले तळ को ही हुए ना ऊपर को जाए कि जाएनी है तमें जहाँ गोटे लिखिबो वाटरफॉल लेख नहले रेन भी लिखिबो। व्हाट इज एट द एंड ऑफ ए रेनबो। रेनबो रो एंड रे शेष रे कौन अच्छी W अच्छी लेटर W नहीं लेटर W अच्छी। नेक्स्ट कौन देछि व्हाट गोज अप व्हेन द रेन कम्स डाउन। जेते बेले रेन तळु को आसे सेते बेले ऊपर को कौन जाए अम्ब्रेला आमे छतार व्यवहार करूचे सेते बेले नहीं अम्ब्रेला UMBRELLA अम्ब्रेला हे गला। तो एक्टिविटी 2 करिबा कौन देछि देखिबा बढ़िया पोएम टे अछि आमे ताको पढ़ी नबा चलो। द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री इट रेन्स ऑन द umbrellas here and on the ships at sea. Rain on the green grass and rain on the tree and rain on the housetop but not upon me. बढ़िया राइम्स एटा तुम पढ़ी आगु पढ़ी ना। द रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड वर्षा चारिआडे पड़ुची फील्ड रे भी होची घास पड़िया रे भी होची गछ ऊपर भी होची। इट रेन्स ऑन द अम्ब्रेलाज हियर छता ऊपर भी वर्षा होची। ऑन द शिप्स एट सी समुद्र रे जो जहाज गुड़िक जाउची सेथिरे मध्य वर्षा पड़ुची। रेन ऑन द ग्रीन ग्रास घास पड़िया रे भी वर्षा पड़ुची एंड रेन ऑन द ट्री गछ रे भी वर्षा पड़ुची एंड रेन ऑन द हाउस टॉप आओ घर छात रे भी वर्षा पड़ुची बट नॉट अपन मी किंतु मो ऊपर पड़ुनी हैला। तो चलो एक्टिविटी 2 रे देखिबा कोन देछि हमको करबा पयका। एक्टिविटी 3 लिसन टू द पोएम एंड देन यू विल रिपीट आफ्टर मी। पुणी आउ गोटे भी पोएम देछि टिप टैप पीटर पैट rain drops slip and fly and splat. Tip tap Peter peep raindrops drum a gentle drip. Tip tap Peter pizzle raindrops fade into a drizzle. हे गला। तापरे एक्टिविटी 4 रे कोन देछि कि रे बढ़िया कोन गोटे एठी डायग्राम हेछि। चूज द करेक्ट राइमिंग वर्ड्स ऑफ रेन एंड राइट इन द बॉक्सेस ऑफ द above सन डायग्राम। अच्छा ये जो वर्ड गुड़िक देछि तादर कोडा का राइमिंग वर्ड होछि रेन सहित ताको आमे एठी बाछि बाछि करी लेखिबा। तो रेन स्पेन स्पेन एठी लिख नबा SPAIN। देन रेन संगे डे होछि ना रेन संगे प्ले होछि ना रेन सहित ट्रेन तो एठी लिख नबा ट्रेन TRAIN ट्रेन। रेन सहित अगेन भी होछि AGAIN अगेन। गेम होची 9 रेन सहित ड्रेन होची DRAIN हे गला। एक्टिविटी 4 सरला। नेक्स्ट एक्टिविटी 5 करिबा बढ़िया मजा आसुची नहीं। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करनी सारी बणी तुम माने करनी छ ना ए पर्यंत करनी भूली जाइछ एबे करनी फटाफट करनी करनेलो वीडियो को लाइक भी करनेलो वेरी गुड। तो चलो एक्टिविटी 5 करिबा। Rearrange the letters to make meaningful words
एठी लेटर गुड़िक सब ओलट पोलट हो रही ताको आम सजाड़ा सजाड़ी वर्ड को ठीक ठीक लिखिनवा तो लिखिनवा ये NIAR कौन हम रेन RAIN रेन नेक्स्ट SGASR ग्रास GRASS ग्रास देन नेक्स्ट PHSI sheep SHIP sheep then IFEDL field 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 next NGERE green तो लिखना बाटी ग्रीन GREEN ग्रीन हैगला ये सहित एक्टिविटी 5 सरी गला चलो नेक्स्ट पेज को जीवा एक्टिविटी 6 कौन अच्छे करवा एक्टिविटी 6 अरे वाह बढ़िया ये गोटे पिक्चर टे देछि कौन देछि देखिबा लेट्स सी द पिक्चर एंड राइट 5 सेंटेंसेस अबाउट इट यू कैन सी द पोएम अच्छा ए पिक्चर टी देखिक आमको 5टी वाक्य लिखा का कही तो लिखि नबा द रेन इज फॉलिंग ऑल अराउंड गछ जो गछर चित्रटा है वर्षा हो वर्षा पानी चारिआडे पड़ुछि इट फॉल्स ऑन द फील्ड इट फॉल्स ऑन द ट्री इट फॉल्स ऑन द ग्रीन ग्रास इट ऑल्सो फॉल्स एवरीवेयर चारिआडे वर्षा पानी पड़ुछि हैला देन एक्टिविटी 7 लेट अस सी द पिक्चर एंड राइट अबाउट इट पुणी गोटे पिक्चर देछि आ ता विषय लिखा भी आमको कही देख ये आमर कौन इंद्रधनु इंद्रधनु को आम इंग्रेजी रे कौन कहूचे रेनबो तो रेनबो विषय लिखा आम 5टी वाक्य फटाफट लिखि नवा द रेनबो इज लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल रेनबो टी बहुत सुंदर देखा जाउछि इट हैज 7 कलर्स तार केतटी रंग अछि 7टी रंग अछि द रेनबो इज अबव द क्लाउड्स बादल गुड़िक ऊपर ही रेनबो टी देखा जाउछि इट टचेस द हॉराइजन ये आमर दिग्बलय को छुईला भली देखा होछि इट इज द बो ऑफ गॉड इंद्र या को कौन कह जाए ना भगवान इंद्रंकर धनु बा इंद्रधनु हो गला आम सब जगह करने एक्टिविटी आ वीडियो को भी लाइक करने चैनल को भी सब्सक्राइब करने आ तुम सांग मान सहित सेयार करने वेरी गुड तो आज ये रहा पुणी देखा नेक्स्ट क्लास रे टिल देन बाय बाय टेक केयर एंड कीप लर्निंग।